देखिए, अब देखिए ये बहुत ही अच्छा रिस्पांस कर रहा है। जूम आउट कर लीजिए, जूम किए। देखिए बोल रहा है बहुत ही अच्छा से। मस्त। इसमें मेमोरी नहीं है, ठीक है। मेमोरी देखिए वहाँ पे दिखा रहा है मेमोरी। भाई कम हो जा ब्राइटनेस। देखिए मेमोरी का दे रहा है लोगो, मेमोरी नहीं है इसमें, ठीक है। मेमोरी लगा कर उसके बाद चेक करके दिखाते हैं।